Hello friends, how are you? Welcome to Japan Study Center. Today we are going to see the chapter of geography. And what is our topic today? Oil refinery in India. There's oil refinery in India is the most important topic here. The crude is the petroleum taken from the oil field need to be refined is before it can be used. You know that the petroleum is a raw material here and crudely petroleum here. There is important to refine before the use. The petroleum is refined is the most important. Oil refining is a big chemical engineering industry involving a complicated process. Presently, there are 17 oil refineries in India under the public sector and one private sector which is belong to be Reliance Industries. You know that Reliance Industries is the most important, the private sector here. The Reliance Industry Limited, there is important. This refinery as Digobai, Dungarai and No Mathis all are there Assam. Mumbai is the two side. Maharashtra also and the Visakhapatnam, Andhra Pradesh, Burmai and Bihar. Koyali, Gujarat and Mathura is a UP. And Panipat is a Haryana, there is a refinery of their oil. And Kochi, Kerala, Mangalore is a Karnataka and Chennai, Tamil Nadu. There is the most important spot here, the refinery of the petroleum. The only is a private oil refinery belong to be Reliance is a industry limited. It is a localized at the Jamnagar, Gujarat. Jamnagar, Gujarat is the most important and spot here. This oil is refinery are the supplied the crude oil either by the ships or by the pipeline. You know that there are ships and pipeline that supply the all over the part of the India. Third, there is annual production showing the increasing trend. There is a country has to be importing petroleum and petroleum product to meet its requirement. There is important here. Presently, there is a 17 oil refinery in India. There is important. Presently, there are 17 oil refinery in India under the public sector, and one is only as a private sector that lies private industry private limited. There is important. There is a one is a private sector only, the Reliance Industry Limited, and though there is annual production so on increasing, then there is a country has to be import of petroleum and petroleum product to meet it's a requirement. You know that there is a most important point here. यहाँ पर जो हमारा आया है अत्यंत महत्वपूर्ण, देखिए भारत में तेल शोध संयंत्र, भारत में तेल शोध संयंत्र क्या है? देखिए जो पेट्रोलियम होता है वो प्राकृतिक रूप में जो है एक रॉ मटेरियल होता है, यानी कच्चा पदार्थ होता है। आप जो प्राकृतिक में मिलता है आप उसका उपयोग नहीं कर सकते बखूबी। कहते हैं अगर देखा जाए तो इसमें बहुत से प्रोडक्ट जो होते हैं इसी से बनाई जाती है। इवन कि जो इस रोड पर आप चलते हो, कोल टार भी इसी से बनाया जाता है, जो काला द्रव्य होता है जिससे रोड बनाई जाती है। तो कहते हैं पेट्रोलियम के जो है जब तक हम उसको शोध नहीं करेंगे, उसके हम इंप्योरिटी को नष्ट नहीं करेंगे, तब तक जो है यूज लायक नहीं रहेगा। आपको पता है पेट्रोल से जो है डीजल, केरोसिन, ठीक है, बहुत से ग्रीस जो का उत्पादन होता है, यानी देखा जाए तभी तो इसको काला सोना के नाम से जाना जाता है। ये कच्चा पेट्रोल जो जमीन के अंदर निकलता है उसे सीधे उपयोग लाने पहले प्राकृतिक अशुद्धियों का जो है प्रकलन करना जरूरी पड़ता है, यानी जो उसमें जो है प्राकृतिक अशुद्धियाँ होती है उसको दूर करना ही जो है शोध कहलाता है। तो इसको जो है आश्वन विधि द्वारा हम जो है अलग कर सकते हैं। आश्वन विधि जो होते हैं आपने छोटे क्लास 8th 9th में पढ़े होंगे कि आश्वन विधि बहुत महत्वपूर्ण होता है। शायद अब के समय में CBSE से हट गया हो, लेकिन पुराने समय में ये अवश्य था, ठीक है। आश्वन विधि पेट्रोलियम का प्रकलन एक जो है जटिल रासायनिक अभियांत्रिक प्रौद्योगिकी है, यानी देखा जाए तो पेट्रोलियम का जो प्रकर्षण अलग करते हैं एक अभियांत्रिक यानी यंत्रों के द्वारा जो है इसको अलग किया जाता है, क्योंकि ये जो होता है सागरों महासागरों कई क्षेत्रों में जो है मुफ्त पाया जाता है। तो इसको जो है निकाल के जो है इसको शोध करते हैं तब जाके जो है हमें पेट्रोल मिलता है, और पेट्रोल के उसके बाद जो है हम शुद्धिकरण करते हैं, इसमें से बहुत से प्रोडक्ट भी उत्पादन होता है। और अंतिम प्रोडक्ट की हम बात आपको पहले बता चुके हैं, कोलतार जो रोडों पर उपयोग किया जाता है वो अंतिम होती है, ठीक है। इवन कि जो वस्त्र भी पहनते हो ये पेट्रोलियम का ही एक पार्ट होता है, तभी तो कहते हैं कि नायलॉन जो होते हैं या जब पेट्रोलियम वाले कपड़े होते हैं उनसे आग से दूर रखो, नहीं तो फटाक से जलने लग जाते हैं। कहते केवल एक शोध
जो है तेल शोधक संयंत्र रिलायंस इंडस्ट्री द्वारा निजी क्षेत्र में संचालित है। और कहते हैं इसके शोध की अगर हम बात करें तो रिलायंस एकमात्र प्राइवेट सेक्टर है, यानी केवल वो एक निजी क्षेत्र है जहां पर जो है की जाती है, यानी रिलायंस इंडस्ट्री प्राइवेट लिमिटेशन जो है एकमात्र जो है निजी जो है शुद्धिकरण क्षेत्र है। सार्वजनिक क्षेत्र के तेल शोधन संयंत्र जो है डिगबोई, बेगाई गावा, न्यूनामाटी तीनों संयंत्र असम में हैं। मुंबई में दो इकाई है, महाराष्ट्र विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश बरौनी बिहार, कोयली गुजरात, मथुरा उत्तर प्रदेश, पानीपत हरियाणा, कोचीन केरल, मैंगलोर कर्नाटक, चेन्नई तमिलनाडु में सारे के सारे जो है आपको उपलब्ध हो, यानी 17 जो है तेल शोधन केंद्र है, सिर्फ एक जो है प्राइवेट है वो है रिलायंस इंडस्ट्री प्राइवेट लिमिटेड। ओके, उसके बाद कहते हैं जवाहरनगर गुजरात में जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज और निजी क्षेत्र में संचालित एकमात्र जो है तेल शोधक संयंत्र है, यानी रिलायंस इंडस्ट्री जो है गुजरात कहाँ है, गुजरात में कहाँ पर, जामनगर में, जामनगर गुजरात में जो है रिलायंस इंडस्ट्री द्वारा जो है निजी क्षेत्र उत्पादन है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इन तेल शोधक संयंत्रों को जो है कच्चे तेल की आपूर्ति या तो जहाज़ों द्वारा अथवा पाइपलाइनों के द्वारा की जाती है। तो आप समझ सकते हो कि जो ये शोध संयंत्र जो है तेल शोधक संयंत्र जो है कच्चे तेल की आपूर्ति जो होती है विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में पहुंचाया जाता है, तो या तो जहाज़ों के द्वारा पहुंचाया जाएगा या पाइपलाइनों के द्वारा जो है यहाँ से दूसरे जगह पर पहुंचाया जाता है, जो कि काफ़ी सरल माध्यम है। इधर पेट्रोलियम उत्पाद की वार्षिक दर बढ़ती नज़र आती है, क्योंकि आपको पता है जैसे समय बीत रहा है पेट्रोलियम का जो है उत्पाद तो कम रहा है लेकिन इसकी जो है वार्षिक दर बढ़ती ही जा रही है, तभी पेट्रोल डीजल जो है इतने महंगे मिल रहे हैं। किंतु भारत को अपनी आवश्यकता की पूर्ति जो है पेट्रोल एवं पेट्रोलियम उत्पादों के बाहर से आयात द्वारा करना पड़ता है। और भारत की बात करें तो भारत जो है दूसरे देशों से जो है आयात करता है पेट्रोलियम पदार्थ का और पेट्रोलियम का, तो आप समझ सकते हो कि भारत को जो है बहुत ही सावधानी के साथ आगे बढ़ने की आवश्यकता है। अब देखिए यहाँ पर पॉइंट के रूप में आया है कि वर्तमान में भारत में 17 जो है तेल शोधक संयंत्र सर्वाधिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है तथा एक संयंत्र जो है निजी क्षेत्र है जिसको हम बात कर चुके हैं रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड। इधर भी वार्षिक उत्पादन की गति बढ़ती नजर आ रही है, देखा जाए तो उत्पादन की जो है बढ़ती नज़र आ रही है लेकिन अभी अपनी आंतरिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भारत को पेट्रोल का आयात करना पड़ता है, क्योंकि भारत में इतने अधिक पेट्रोलियम है नहीं जिसको जो यूज़ कर सके, इसलिए बाहर से जो है इसको आयात किया जाता है।